ईरम प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। ईरम मेरी जान प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं, कोई आपको दिल से याद कर रहा है। ईरम समवन इज़ कॉलिंग यू। ईरम कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अदील और मैं लेकर आया हूँ ईरम नाम की रिंगटोन। ईरम आपको रिंगटोन कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ वाले घंटी वाले बटन पर भी ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग इन माई चैनल।